नमस्ते, मेरा नाम है मोहित मखेजा और वेलकम टू माय चैनल। तो आज का वीडियो क्यों है? आज का वीडियो है ईशा से मैंने फिर शॉपिंग करी और प्रोडक्ट पहले के अच्छे से इसलिए करी, नहीं तो फालतू में कौन करता है। तो आज इसको अनबॉक्स करेंगे। तो विदाउट वेस्टिंग अ टाइम लेट्स स्टार्ट। पर उससे पहले प्लीज़ सब्सक्राइब दबा देना, वो ये रहा साइड में, दबा दो भाई इसको, और बहन आप भी दबा दो। तो चलो, वो चाकू गलत पकड़ गया। टंग टंग टंग, और ये माल मसाला अंदर है। ओ माय गॉड, इस बार तो काफ़ी गंदी पैकिंग थी, पर फिर भी ठीक है। ऐसा लग रहा है बस ठूस दिया इन लोगों ने। तो पहला जो प्रोडक्ट है वो है अडाई डोसा। जी हाँ, डोसा मिक्स, डायरेक्ट डोसा नहीं है। तो ये डोसा मिक्स है। ये कमाल का डोसा मिक्स है, मैंने इसकी बहुत तारीफ सुनी है। तो इसमें क्या क्या है इंग्रेडिएंट्स में? राइस, ज्वार, बंगाल ग्राम, सैगो, तूर दाल, ग्रीन ग्राम, स्प्लिट दाल, और क्या है, स्टोन सॉल्ट। यार टाटा से तो बेस्ट होता है स्टोन ये वाला सॉल्ट, और है हींग। और इसको बनाते कैसे हैं इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि ये ऐसे नहीं बता सकता, काफ़ी बड़ा डायरेक्शन है। और मैं बता के आपको बनाऊंगा ताकि आप भी इसको यूज़ करो। आधा किलो माल आया है 110 रुपये में, और मैन्युफैक्चरिंग है इसकी अक्टूबर 2020, यानी कि ताज़ा माल है। इसके बारे में बनाएंगे और देखेंगे। अब नेक्स्ट पे चलते हैं। वो क्या है? वो है आपका रोज़ पाउडर। जी हाँ, रोज़ पाउडर। ये क्यों मंगाया मैंने ये मुझे नहीं पता, मेरी वाइफ ने मंगाया, मुझे नहीं पता। लेकिन इसके फ़ायदे बहुत हैं। इसकी स्किन डिजीज़ आपकी हट जाएगी, सनबर्न हट जाएगा, बॉडी की जो गर्मी है, हीट है, वो हट जाएगी, आपकी स्किन को इम्प्रूव करेगा, और स्टमक अल्सर को भी हटाएगा। वाह, कमाल की बात है। इसको ज़्यादा नहीं, 3 से 6 ग्राम आपको लेना है और वार्म वाटर में डाल के दिन में 2 बार यूज़ करना है। और ये है 55 रुपीज़ का, और ये भी ताज़ा माल है। तो अब जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है नील ब्रिगंडी तेल। थोड़ा टफ था पढ़ना। तो ये बहुत कमाल का तेल है ईशा का, आप देख सकते हो, पर अंदर से आपको दिखेगा नहीं। तो अब इसके इंडिकेशंस क्या हैं? ये आपकी हेयर फॉल में मदद करेगा, सफ़ेद बाल हो जाए तो मदद करेगा, आपकी हेयर को मोटा बनाएगा। तो ये लड़कियों के लिए बेस्ट है। आपको इसको बस कुछ नहीं करना, स्कैल्प पे अप्लाई करना है थोड़ा थोड़ा रोज़, बस। उसके बाद नहा लो, या फिर रात, सबसे बेस्ट है रात को लगाया करो तेल, क्योंकि उसको अंदर जाने का टाइम तो मिले, काम तो करें। तो ये बेस्ट ऑयल है, और इसकी MRP है 160, कुछ ज़्यादा महंगा नहीं कर लिया। हाँ, बाकी 160 है। बालों के लिए इतना करो भाई, नहीं तो पछताओ। नेक्स्ट है आपका टूथ पाउडर। भाई कोलगेट तो निकाल के फेंक दो, इतने खतरनाक उसमें जाने क्या क्या माल मसाले डाले हैं जो आपके दांत साफ़ नहीं करते, उल्टा आपको उजाड़ डालते हैं। तो मैं उसके बारे में कभी होगा ना टॉप वर्स्ट प्रोडक्ट, तो मैं उसके बारे में ज़रूर डालूंगा। उससे बेटर है आप ये यूज़ करो, इसका पाउडर, या फिर आप कुछ भी। सबसे बढ़िया पता है क्या होता है? ये भी बेकार है, इससे भी बेस्ट है आप नीम ऑयल, नीम जो होता है ना, उसकी डंडी वगैरह लाओ, चबाओ और मस्त। तो इसकी इंडिकेशन के बारे में बता देता हूँ मैं जल्दी जल्दी कैसे यूज़ करना है। बस 2 या 3, अरे ज़्यादा मत लेना, एक छोटा सा 1 या 2 ग्राम या हाफ से भी कम टीस्पून लेना, और पानी में मिक्स करना, पेस्ट बनाना, और दिन में 2 बार जब ब्रश करते हैं इसको यूज़ करना। इसमें काफ़ी कमाल की चीज़ें, नीम है, स्टोन पाउडर है, क्लोव ऑयल है, मेंथोल है, ये क्या है, बहुत चीज़ें, तुलसी है, कैम्फूर है, कंदा कतरी, जाने क्या क्या है इसमें। तो ये काफ़ी बेस्ट है। 40 रुपये का है सिर्फ, और 60 ग्राम है। बहुत अच्छा है, कोलगेट से बेस्ट है। तो नेक्स्ट प्रोडक्ट है करी पाउडर। करी पाउडर यानी कि मीठी नीम, जो आप खाते हैं अपन सब्जी वगैरह में, छाछ वगैरह में काफ़ी यूज़ होती है। लेकिन एक कमाल की बात है, पता है, हमेशा आप नीम वगैरह यूज़ करो ना, अपने इधर भी होती है, हर जगह होती है, पर साउथ की, या फिर आप थोड़ा नीचे जाओ, मुंबई वगैरह या इधर गुजरात की बेस्ट होती है। मेरी मासी लाया करती थी, तो ये बेस्ट है। इसको आप, इसके और बेनिफिट्स भी बताता हूँ आपको क्या है। इसके बेनिफिट्स हैं, ये रिच इन फाइबर है, कैल्शियम, फॉस्फोरस, आयरन, विटामिन, लाइक विटामिन C, A, B, E, भाई जान लोगे इसकी। और भी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ है इसकी, बहुत काम आती है। आप पढ़ना इसके बारे में, या फिर आप बोलोगे तो मैं इसके बारे में पर्टिकुलर वीडियो बना दूँगा आपके लिए, आप तो जानो। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। वो है सुक्कू कॉफ़ी। सुक्कू कॉफ़ी क्या है? सुक्कू कॉफ़ी एक कमाल की चीज़ है। चाय तो मैंने फेंक दी, चाय की जगह मैं अब इसको ट्राई करूँगा। ये भी बेस्ट है, इसमें कोई कैफ़ीन वगैरह कुछ भी नहीं है, और कोई रिएक्शन नहीं होगा। कैफ़ीन अच्छा नहीं होता ज़्यादा पीना। इसमें देखो ड्राई जिंजर, पीपर, कोरिएंडर, कार्डमम सब है, और 2 चम्मच डालना है। ये जब मैं डोसे का वीडियो बनाऊंगा ना, तो एंड में हम सब ये बैठ के पियेंगे, तो मैं इसका भी डाल दूँ आपके लिए। स्पेशल बोनस डिस्काउंट चल रहा है दिवाली का।
तो अब नेक्स्ट चलते हैं फेशियल हर्बल फेशियल पैक। ये मैंने लगा था क्योंकि फेस इतना सा है, बाकी दाढ़ी है तो फेस बचा ही कहाँ। हाँ वैसे गर्ल्स वगैरह या वीमेन के लिए अच्छा है, और जो चिकने चमेले होते हैं उनके लिए भी बढ़िया है। तो इसमें क्या क्या माल है, इसमें भी बहुत साउथ में लिखा है कुछ माल है, और 1 टीस्पून लगाना है आपको स्किन के लिए और ग्लो आ जाएगा, मज़ा आ जाएगा। और ये हर्बल प्रोडक्ट है 100%, इनमें कोई मिलावट नहीं है, कोई भी नहीं। इतना छोटा लिखा है कि मैं दिखा नहीं सकता, लेकिन इसमें कोई मिलावट नहीं है। ये 100% प्रोडक्ट है। देखो मैं केमिकल यूज़ करना पसंद ही नहीं करता, फेंक देता हूँ उनको बहुत। अब जहाँ मैं नहीं बच पाता हूँ वहाँ तो करना ही पड़ता है, क्या करें। और ये आया है कुछ काला कलर काजल। ये काजल है नेचुरल 100% काजल है, 1 ग्राम है ओनली 30 रुपीज़ का। ये भी मैं नहीं लगाता ना मैं लगाऊंगा, तो ये जो लगाता है मेरी वाइफ है, उसके लिए मंगाया है। ये भी बढ़िया है। अब जो एक चीज़ आ रही है वो क्या है, नेक्स्ट है वाइट पेपर। ये पेपर है क्योंकि अब प्लास्टिक बैन हो चुका है तो अरे ऐसा कुछ नहीं है, इसमें भी माल है। वो है अभय सूत्र। ये जो धागा है ये काफ़ी पवित्र है, जैसे कि सदगुरु वगैरह ने बताया, तो ये काफ़ी पवित्र है, तो इसको पहनेंगे। ये भी मैंने अपनी वाइफ के लिए मंगाया क्योंकि मैं तो रुद्राक्ष की माला पहनता हूँ, वैसे ये भी पहन सकता हूँ। तो अब जो मैंने मंगाया, चाहे मेरे भाई 5 ईयर का बेटा है, उसको बहुत पसंद है शिव जी, हर हर महादेव को बहुत पसंद है, तो उसके लिए मैंने उसका बर्थडे आने वाला है 12 नवंबर को। अभी वो सो रहा है इसीलिए मैं वीडियो शूट कर पा रहा हूँ, नहीं तो वो पीछे पड़ जाता। तो उसके लिए मैंने बनाया। मैं इसके लिए मैंने इतना वेट किया है ना, आप सोच नहीं सकते। और जो शूट कर रहे हैं दोनों, उनका भी इधर ही देखा कि ये क्या माल है। तो मैं आपको दिखाता हूँ ये क्या है। ये है त्रिशूल का लॉकेट जिसमें रुद्राक्ष है, पर इसमें धागा नहीं दिया इन्होंने यार। चलो कोई बात नहीं, धागा मैं पहन लूँगा। ये बहुत ब्यूटीफुल है यार, आप सोच नहीं सकते हो उसकी गले पे कितना अच्छा लगेगा। रुद्राक्ष हम लोग बहुत चीज़ों से बताता है, और ये रुद्राक्ष ओरिजिनल है, ऐसे नहीं नकली है। ये बहुत ब्यूटीफुल है। तो ये सब कुछ प्रोडक्ट्स है भाई, कैमरे नीचे आ जा। तो ये सब कुछ प्रोडक्ट्स थे जो मैंने वहाँ से मंगाए। डोसा, रोज़ पाउडर, सुक्कू कॉफ़ी, फेस पैक, तेल, ये आपका टूथ पाउडर, स्नानम पाउडर, करी पाउडर, ये काजल, और ये अभय सूत्र, और ये हमारा शिव जी का त्रिशूल। ये सब मैंने इसका लिए मंगाया है। तो ये सब थे प्रोडक्ट आपने देखे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब मार देना। ये रहा, उंगली दबाओ भाइयों और बहनों प्लीज़। तो बस और क्या बोलूँ यार, इतना सब फालतू की बातें बोल दी, इस बार कुछ ज़्यादा ही बोल दिया। तो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दिवाली की सफाई कर लो भाई।